सूखी खांसी जो किसी भी प्रकार के कफ सिरप या एंटीबायोटिक लेने से ठीक नहीं होती है और ज़्यादातर जो है ये रात को सोते समय या तो सुबह अर्ली मॉर्निंग ठंड के समय बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए महर्षि वाग्भट ने एक बेस्ट उपाय बताया है जो हम आसानी से घर पे कर सकते हैं। मस्तुना सीताम सुंठिम, यानी कि 1 ग्राम सौंठ ड्राई जिंजर पाउडर लीजिए और उसमें उतनी ही मात्रा में खड़ी मिश्री का पाउडर मिलाइए और उसको दही के पानी के साथ दिन में 3 से 4 बार सेवन कीजिए। यह प्रयोग करने से सूखी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक होती है और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमें ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।